Hello, my dear children. This is Shivani, your English teacher. Students, this is the second part of the lesson, The Determiner. And I've told you that this chapter is same for class 7th and 8th. So this is the continuation portion of the lesson, The Determiner. And in today's video, we will complete this topic. So let's begin the topic. Next is demonstratives. The demonstratives, this and these, refer to a person or thing that are near the speaker. That and those refer to person or object. You know, in determiners, this is my favorite because this is the easiest one. Isse aasan aapko determiner mein kuch nahi milega. Demonstrative means kisi cheez ko demonstrate karne ke liye. Demonstrate means to indicate something, okay? That this is the thing, that is the thing, those are the thing, okay? These are the things. अब डिफरेंस क्या है? दिस एंड दीज रेफर टू पर्सन और थिंग दैट आर नियर द स्पीकर. दिस एंड दीज वी यूज टू रेफर द थिंग्स दैट इज नियर बाय टू अस. जो चीज़ हमारे आस पास है उसके लिए हम यूज करते हैं दिस और दीज. एंड दैट एंड दोज रेफर टू पर्सन और ऑब्जेक्ट्स दैट आर डिस्टेंट. दैट एंड दोज हम यूज करते हैं उन चीज़ों के लिए विच आर फार अवे, जो हमसे दूर हैं. This and that are used before singular nouns and these and those before the plural nouns. See, I have also written here SP, SP. That means this is for singular, this is for plural, this is for singular and this is for plural. Okay. So this or that we use before the singular nouns and those and these we use before the plural nouns. See, wait till you hear this story. This story. Near by the speaker, singular. Okay, these books are mine. मतलब these मतलब पहली चीज that the things are nearby to me. Books जो है वो मेरे पास में है. दूसरी चीज they are plural. They are in the plural form. बहुत सारी books हैं. Singular book नहीं है. Okay, that book boy over there is my friend. That boy means the boy is standing in a distance. दूर है. And that boy means singular boy. I am talking about a boy who is at a distance from me. We still remember those days. Those purani baatein, dur ki baatein ho rahi hai, theek hai? And those means a lot of days. We are talking about a lot of days, not only one days. See, this is a chart for you that you can take a screenshot or you can also note down it. Singular noun. Whose car is this? Singular noun matlab एक के लिए यूज हुआ है. दिस पास में होना चाहिए, ठीक है. दैट दूर के लिए. हु लिव्स इन दैट हाउस? दिस इज दैट इज, ठीक है. प्लूरल दीज. हुज कार्स आर दीज? ये सारी कार्स किसकी है? दोज. आई एम सेलिंग दोज बुक्स, वो वाली बुक्स, ठीक है. नेक्स्ट इज पोजेसिव. सो पोजेसिव इज एक्चुअली द वर्ड कम्स फ्रॉम पोजेशन. And that is a sort of ownership, okay? Belongness. कोई चीज़ किसी की ownership होना. Possessive determiners are the words like my, his, her, etc. They show to whom or what something belongs to or is connected with. जैसे मैंने आपसे पूछा, whose book is this? Whose bottle is this? Okay? Whose phone is this? So you will, what you will reply, you will say मेरा है, तुम्हारा है, उसका है, हम सब का है, ठीक है. तो यहाँ एक ownership की बात हो रही है कि I am the owner of this phone, I am the owner of this laptop, I am the owner of this bottle. Okay? So जहाँ पर भी हम किसी की ownership के बारे में बात करेंगे, possession के बारे में बात करेंगे, वहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? Possessive determiners. Example, I lost my pen. किसकी pen थी वो? My pen, मेरी. I am the owner, ठीक है. So my is the possessive determiner. She kept her promise. She kept her promise. उसने किसका promise रखा? Her promise. So her is the possessive determiner. His wife has gone to Delhi. Whose wife has gone to Delhi? His wife, ठीक है. So his is your possessive determiner. Your brother has stood first. Whose brother has stood first? Your. So your is your possessive. They kept their promise. Okay? They kept whose promise? Kiska promise rakha unhone? There. So there is your possessive determiner. The company is calling its annual meeting tomorrow.
ठीक है, द कंपनी, कंपनी जो है वो किसका एनुअल मीटिंग कल रख रही है, इट्स, सो इट्स इज योर पोजेसिव डिटरमिनर. वी शुड परफॉर्म आवर ड्यूटीज सिंसियरली, हमें किसकी ड्यूटीज सिंसियरली परफॉर्म करनी चाहिए, अपनी, आर, सो आर इज योर पोजेसिव डिटरमिनर्स. आई होप देयर इज नो कन्फ्यूजन. इफ यू स्टिल हैव एनी कन्फ्यूजन यू कैन आस्क मी इन द कॉमेंट सेक्शन. नेक्स्ट इज क्वान्टिफायर्स, एंड द वर्ड क्वान्टिफायर्स कम्स फ्रॉम द वर्ड क्वान्टिटी. क्वान्टिटी मतलब किसी चीज़ का क्वान्टिटी. क्वान्टिफायर्स आर द वर्ड्स और फ्रेजेस सच एज ऑल, लिटिल, सम दैट आर यूज टू रेफर टू क्वान्टिटी ऑफ समथिंग विदाउट बींग प्रिसाइज. प्रिसाइज मीन्स एग्जैक्ट, एग्जैक्ट नंबर होना, ठीक है. सो क्वान्टिफायर आर द वर्ड्स और फ्रेजेस, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं क्वान्टिफायर्स विच आर यूज फॉर टेलिंग द क्वान्टिटी ऑफ समथिंग, ठीक है. जब हमें किसी चीज़ की क्वान्टिटी बतानी होती है लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि वो एग्जैक्टली कितना है, प्रिसाइसली कितना है. जैसे मैंने कहा कि देर आर टू पेन्स, ठीक है. अभी मुझे क्या पता है ना कि प्रिसाइसली टू पेन, एग्जैक्टली टू पेन्स है. लेकिन अगर मैंने कहा देर आर सम पेन्स ऑन माई टेबल, तो मुझे नहीं पता कि एग्जैक्टली कितनी पेन है. वो सम दो भी पेन हो सकती है, दस भी हो सकती है, ठीक है. जहाँ पर हम क्वान्टिटी की बात करते हैं लेकिन हमें प्रिसाइसली नहीं पता होता है कि अबाउट वॉट एग्जैक्ट नंबर वी आर टॉकिंग अबाउट, तब हम क्वान्टिफायर्स यूज़ करते हैं. क्वान्टिफायर्स लाइक ईच एंड एवरी, ईदर एंड ईदर कैन बी कॉल्ड डिस्ट्रीब्यूटिव. दिस इज बिकॉज दे पिक आउट द नंबर्स और अ सेट और ग्रुप इंडिविजुअली रैदर देन लुक एट देम टुगेदर. सो देयर आर फ्यू क्वान्टिफायर्स इन विच स्टूडेंट्स ऑफन गेट कन्फ्यूज. लेट अस रीड दैट. फर्स्ट वन इज ईच एंड एवरी. ये कुछ ऐसे क्वान्टिफायर्स हैं जिनमें हम लोग बहुत कन्फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, यूजुअली. सो वी विल रीड अप दैट. ईच एंड एवरी इज द फर्स्ट वन. ईच बॉय वॉज गिवेन अ पेन. एवरी स्टूडेंट, एवरी गुड स्टूडेंट शुड स्टडी हिज और हर सब्जेक्ट केयरफुली. ईच रेफर्स टू एवरी मेंबर ऑफ द ग्रुप कंसीडर हिम इंडिविजुअली. एवरी रेफर्स टू ऑल द मेंबर ऑफ अ ग्रुप एंड नॉट ओनली सम ऑफ देम, ठीक है. ईच रेफर करता है जब हम इंडिविजुअली सब के बारे में बात करें. ईच बॉय वॉज गिवेन अ पेन मतलब हर एक बच्चे को पेन मिली या पेन दी गई, ठीक है. इसे भी मिली, इसे भी मिली, इसे भी मिली, इंडिविजुअली बात कर रहे हैं. एंड एवरी स्टूडेंट कंसिडर मतलब एवरी इज फॉर द ग्रुप, ठीक है. एवरी स्टूडेंट ऑफ दिस क्लास मतलब हर कोई बच्चा. एंड ईच मीन्स इंडिविजुअली. एनी ईदर नीदर. एनी ईदर नीदर आर जनरली यूज इन द नेगेटिव सेंटेंस एंड क्वेश्चंस, ओके. एनी कैन रिप्लेस ऑल एंड एवरी इन पॉजिटिव सिचुएशन. एनी जो है, ईदर नीदर, दे ऑल आर यूज इन जनरल इन नेगेटिव सेंटेंसेस. लेकिन एनी जो है दैट कैन रिप्लेस ऑल एंड एवरी इन पॉजिटिव सेंटेंस, ठीक है. और एनी और सम में सबसे बड़ा डिफरेंस यही है, सम इज यूज इन पॉजिटिव सेंटेंसेस एंड एनी इज जनरली यूज इन द नेगेटिव सेंटेंसेस. सी, सम, एनी, मच, सेवरल, नो, इनफ. सम एंड एनी कैन बी यूज एज डिटरमिनर्स विद काउंटेबल नाउन्स. एनी और सम यूज कर सकते हैं हम विद काउंटेबल नाउन्स. ही बॉट सम बुक्स यस्टरडे. हैव यू एनी आइडिया वेयर ही हैज गॉन. दे कैन बोथ रेफर टू क्वान्टिटी एंड नंबर, ठीक है. सो जो एनी है और सम है, दे बोथ कैन बी यूज टू रेफर क्वान्टिटी एंड नंबर. नो एंड इनफ. नो इज निगेटिव क्वान्टिफायर वाइल इनफ मीन्स एज मच एज यू नीड. इनफ मतलब पर्याप्त और नो मीन्स नहीं. नो इज यूज फॉर द निगेटिव एंड इनफ मीन्स विच इज सफिशियंट फॉर यू, ठीक है. पर्याप्त होना कोई चीज़. देयर इज नो ऑडियंस इन द हॉल. कोई ऑडियंस नहीं है हॉल में. दे हैड इनफ मनी टू बाय अ टिकट मतलब उनके पास पर्याप्त पैसा था. दे हैड सफिशियंट मनी टू बाय द टिकट. मच, मैनी एंड सेवरल. मच इज जनरली यूज इन फ्रंट ऑफ द अनकाउंटेबल नाउन्स. मैनी इज यूज बिफोर प्लूरल काउंटेबल नाउन्स. सो मच यूज होता है बिफोर अनकाउंटेबल नाउन्स, ओके. एंड मैनी इज यूज बिफोर द काउंटेबल नाउन्स. सिंपल है. मच यूज होता है अनकाउंटेबल के पहले, मैनी यूज होता है काउंटेबल के पहले. हाउ मच मनी कैन यू गिव मी.
हाउ मच मनी कैन यू गिव मी, आई हैव मेट मैनी प्लेयर्स. अब हाउ मच मनी कैन यू गिव मी, मैंने बोल तो दिया, कैन यू काउंट इट? नो, दैट इज अनकाउंटेबल. आई हैव मेट मैनी प्लेयर्स सो फार बट आई कैन काउंट, मैंने कितने प्लेयर्स से आज तक मैं मिली हूँ मैं बता सकती हूँ, ठीक है. वेल, आई हैव नॉट मेट एनी प्लेयर इन माई लाइफ बट स्टिल वी कैन काउंट इट. सेवरल इज यूज टू रेफर टू एन इम्प्रोसाइज नंबर और पीपल और थिंग्स दैट इज नॉट लार्ज बट ग्रेटर देन टू. सेवरल हम यूज करते हैं जहाँ पे बहुत सारी चीज़ों के या लोगों के बारे में बात ना हो रही हो, कम लोगों के बारे में ही बात हो रही हो, बट एटलीस्ट देयर शुड बी मोर देन टू, दो से ज़्यादा होने चाहिए. जब दो के लिए यूज़ करेंगे तब तो वी कैन ऑल्सो यूज़ बोथ, बट सेवरल के लिए हम कब यूज़ करते हैं? मोर देन टू. दे हैव बीन लिविंग हियर फॉर सेवरल ईयर्स मीन्स दे आर लिविंग हियर फॉर मोर देन टू ईयर्स. ओके, फ्यू अ फ्यू लिटिल अ लिटिल. फ्यू एंड अ फ्यू आर यूज फॉर नंबर्स. फ्यू और अ फ्यू यूज होता है नंबर्स के लिए, वाइल लिटिल एंड अ लिटिल आर यूज फॉर द क्वान्टिटी, क्वान्टिटी के लिए जहाँ एग्जैक्टली नंबर्स ना हो आपके पास. फ्यू एंड अ फ्यू आर यूज विद अकाउंटेबल नाउन्स इन द प्लूरल फॉर्म. देर आर फ्यू बॉयज इन द क्लास, नॉट टू मैनी. देर आर ओनली अ फ्यू बॉयज इन द क्लास, अ स्मॉल नंबर. ओके स्टूडेंट्स, वेल लेट मी जस्ट टेल यू ऑल दीज थिंग्स विच आर रिटन हियर. आई एम श्योर एवरी वन ऑफ यू मस्ट हैव योर बुक्स बाई नाउ, सो यू हैव टू राइट ऑल दीज थिंग्स इन योर फेयर कॉपीज बिकॉज इट्स क्वाइट इम्पॉर्टेंट फॉर यू. Come to the last one, interrogative. What, which, whose are known as interrogative determiners. Easy one, to noun mein bhi pad chuke hain. What, which, whose are known as interrogative determiners. It's as simple as you can see it. What crimes are committed these days? Which house do you live in? Whose bill are you paying? So all these words are interrogative determiners. Okay students, so this was it about the topic determiner. If you still have any confusion, any questions, you may ask me in the comment section. Don't forget to give your attendance in the comment section. Also, don't forget to complete your homework, which I'll give you in the WhatsApp group of a school. Okay, there will be separate exercises for class 7th and for the 8th. And in the next video, we will meet up again with another topic. Till then, take care, stay safe.